क्या तुमको पता है तुम्हारी एक छींक की स्पीड करीब 160 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकती है। असल में जब हमारी नाक में धूल, धुआं, पराग या कोई और इरिटेट जाता है तो हमारा शरीर उसे बाहर निकालने के लिए डिफेंस मैकेनिज्म एक्टिवेट करता है। हमारा दिमाग नाक से मिलने वाले एक सिग्नल को प्रोसेस करता है और तुरंत छींकने का सिग्नल भेजता है, जिससे वे इरिटेंट बाहर निकल जाते हैं। तुम्हारी एक छींक की स्पीड करीब 160 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकती है और छींक को रोकना सेहत के लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। तो अगली बार जब छींक आए तो उसे खुलकर आने दें और हाँ, छींकते वक्त मुंह और नाक को ढकना ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।